क्या आपको पता है नकल करने में कुशल पक्षी कौन सा होता है? जवाब जानने से पहले वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद। जवाब है नकल करने में कुशल पक्षी लायर बर्ड ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। यह दूसरे पक्षियों के गाने, कुत्ते के भौंकने तथा गुजरती हुई कारों के हॉर्न की आवाज की